क्वालिटी चेक कर सकते हो, देख लो, बिल्कुल ओरिजिनल क्वालिटी आएगी। बट ओरिजिनल नहीं है, हम ये बता के देंगे आपको। अगर ओरिजिनल डलवानी है किसी भाई को तो ओरिजिनल की बताए, और कॉपी डलवानी है तो कॉपी की डलवाए। देखो लाइट बंद करके दिखा रहा हूँ अभी, प्रॉपर ओके टच मिलेगी। अब लोग नहीं पता, बट ओके है फ़ोन। ये चेक करो, ये लो, प्रॉपर ओके मिलेगी और क्वालिटी जैंग की।